बाइक को मारते हैं सेल्फ, बाइक स्टार्ट हो गई है। ये देखो स्टार्ट हो गई, थोड़ा सा रेस दे रहे हैं तो ये बाइक तो प्रॉपर हो गई है। और ये मैंने खोल दिया इसका मैग्नेट का जो बोल्ट था वो मैंने खोल दिया। इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट बाहर निकाल लेता हूँ मैं पूरा कुछ इस तरीके से। और अब इसकी जो चैन है, चैन को बाहर निकालते हैं। जो पिछली वाली वीडियो बनी थी उसमें हमने जो पैड का बोल्ट था वो मैंने चेंज किया था। और अब इसका जो मैग्नेट कवर तो वगैरह मैंने पहले ही निकाल दिया है। बाकी अब इसकी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन को चेंज करते हैं। कैसे करना आप लोगों को ये बताते हैं। टाइमिंग टेंशनर वाला सीन था, उसमें मुझे कमेंट से करना आप लोग, वो वाली वीडियो देख लेना, सारी जानकारी आप लोगों को वो वाली वीडियो में मिलेगी। तो ये देखो, ये जो लगाया हुआ था इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ और इसे मैं थोड़ा सा खोल के बाहर कर लेता हूँ। और फिर इसकी जो टाइमिंग चैन ख़राब है ये चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को, और उसके बाद चेंज करते हैं टाइमिंग चैन को। तो ये मैंने ये देखो खोल दिया पूरा टेंशनर, और अब मैं इसे ब्लॉक में लगाता हूँ और ये फ्री घुस जाएगा, फ्री चला जाएगा। फ्री नहीं जाना चाहिए इसको। ये देखो ये मैं लगा रहा हूँ, ये बिल्कुल फ्री बैठ रहा है। कुछ इतना रुकना चाहिए इसे, या तो इतना रुकना चाहिए, लेकिन ये बिल्कुल फ्री है। तो हमारी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन ख़राब है। यहीं से हमको मालूम पड़ जाता है हमारी जो टाइमिंग चैन है वो ख़राब है या अच्छी है। तो ये टाइमिंग टेंशनर हमने चेक कर लिए लगा के, टाइमिंग चैन ख़राब है, इसका मैग्नेट खोलना पड़ेगा। तो चलो मैग्नेट खोलते हैं। इसका मैग्नेट हमने बोल्ट खोल दिया है और मैग्नेट को भी बाहर निकाल लिया पुलर से। और अब इसका मैग्नेट पूरा इस तरीके से वन वे के साथ में कंप्लीट निकाल लेंगे बाहर। तो इसे अब रखते हैं साइड में, और फिर आगे क्या खोलना पड़ेगा वो भी आप लोगों को बताएंगे। अब जो है इसकी टाइमिंग चैन हमको बाहर निकालना है। तो ये जो टाइमिंग चैन लगी है देखो, बहुत ज़्यादा हालत इसकी ख़राब हो गई है। तो यहाँ से ये है टाइमिंग चैन, देखो पहले आप लोग टाइमिंग चैन देख लो। TVS की जेन्युइन है, और इसका जो पार्ट नंबर है, पार्ट नंबर यहाँ पे लिखा हुआ। इसकी प्राइस शायद मिट गई है, 490 रुपये है शायद लिस्ट इसकी, 490 ये देखो यहाँ पे 490। तो 490 या 98 ऐसे कुछ इसकी MRP है टाइमिंग चैन की, जो अपाची TVS की वो 160 cc बाइक है। तो अब इसे रखते हैं साइड में। अब इसकी जो चैन है वो निकालते हैं बाहर। इसे खोल के ही दिखा देता हूँ मैं, चलो आप लोगों को। ये खोलता हूँ और ये हमारी नई टाइमिंग चैन ये रही। तो यही टाइमिंग चैन हम लगाएंगे और आप लोगों को बताएंगे इसकी टाइमिंग वगैरह कैसे मिलाना है और कैसे रखना है। तो ये चीज़ हम यहाँ पे रख देते हैं। पहले इसकी पुरानी वाली टाइमिंग चैन है वो निकालते हैं। ये इस पॉकेट जो है इसे नहीं निकालना पड़ेगा, टाइमिंग चैन ऐसे ही चेंज हो जाएगी। जो इस पॉकेट है, इस पॉकेट को आप लोग मत खोलना। तो ये टाइमिंग चैन को ऐसे निकालोगे, हाथ से थोड़ा सा केम साफ्ट पीछे से ऊपर कर दोगे और टाइमिंग चैन आपकी निकल जाएगी। तो चलो इसे हम यहाँ से, ये देखो निकल गई। जो हमारा इस पॉकेट है टाइमिंग चैन वाला, उसे नहीं खोलना है, ये ऐसे ही चेंज हो जाती है। अब पूरा कैम शाफ्ट को बाहर निकाल के अलग रख देंगे कुछ इस तरीके से। ये निकल गई बाहर। और अब इस टाइमिंग चैन को हम बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ से बाहर निकालते हैं, यहाँ से थोड़ा थोड़ा खींचते हैं, बाहर निकल जाएगी। ये पैड में फंसेगी टाइमिंग चैन, मैं आप लोगों को बताऊँगा कैसे निकालना है। यहाँ से हमारी टाइमिंग चैन बाहर नहीं निकल रही, देखो पैड में फंसी हुई है, बाहर नहीं निकल रही। तो अब क्या करना है, जो मैग्नेट वाला बोल्ट हमने खोला था 17 नंबर का, इसे हमको वापस से चढ़ाना है, पूरा चढ़ा देना है, इसे पूरा चढ़ा देना है पाने से। और उसके बाद फिर इसकी जो टाइमिंग चैन है वो निकल जाएगी। मैं बताऊंगा आप लोगों को कैसे निकालना है। तो यहाँ पे हम पहले बोल्ट को चढ़ा लेते हैं। देखो वहाँ पे हमारी चैन फंस जाती है पैड में, और उसके बाद ये बाहर नहीं निकलती है। ज़्यादा करोगे तो पैड टूट जाएगा और फिर उसमें और बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बिल्कुल सटीक तरीका है टाइमिंग चैन निकालने का यहाँ से। तो चलो इसे हम टाइट करते हैं, फुल टाइट कर लेना है, जितना जा रहा है बोल्ट उतना टाइट कर लेना, और बस पाने से घुमा देना क्रैंक को। ये बिल्कुल आराम से हाथ में आ जाएगी चैन, कुछ नहीं खोलना पड़ेगा आप लोगों को। कुछ इस तरीके से पुरानी टाइमिंग चैन को निकाल लेना है। पुरानी वाली टाइमिंग चैन है वो ये है। तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं। और जो हमने बोल्ट चढ़ाया है ये वाला बोल्ट खोलना नहीं है अभी, क्रैंक वाला, क्योंकि अभी हमको वापस से इसे नई वाली को चढ़ाना पड़ेगा। और अगर आप लोग ज़बरदस्ती करते तो ये पैड टूट जाता। तो बिल्कुल आराम से सटीक तरीका है निकालने का। टाइमिंग चैन बिल्कुल आराम से निकल गई है। तो इसे रखते हैं अब साइड में, नई टाइमिंग चैन लगाते हैं इसमें, आप लोगों को बताते हैं कैसे लगाना है। तो पहले तो ये टाइमिंग चैन को ऊपर लेके आना है। तो ऊपर कैसे लाना है, तो ऊपर लाने के लिए हमको एक वायर लेना पड़ेगा, ये लोहे की तार से हम क्या करेंगे, हिट के ऊपर से डालेंगे यहाँ से और नीचे की तरफ निकाल लेंगे। अब इसमें जो है हम टाइमिंग चैन फंसा के ऊपर खींच लेंगे, बिल्कुल आराम से टाइमिंग चैन ऊपर चली जाएगी।
टाइमिंग चैन ऊपर चली गई है ऊपर तक, लेकिन इस साइड से नहीं बैठी है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। एक साइड से हमारी टाइमिंग चैन बैठ गई है, ये देखो इस साइड से बैठी है गरारी पे, इस साइड से गरारी पे नहीं बैठी क्योंकि इसका जो पैड है वो अटक रहा है। तो अब मैंने इसीलिए बोला था क्रैंक वाला बोल्ट मत खोलना, तो इसे हमने नहीं खोला था। अब इसमें हम पाना लगाएंगे और घुमा देंगे तो हमारी चैन चढ़ जाएगी। देखना ये अभी 1 मिनट देखो चढ़ जाएगी। थोड़ा सा और घुमाते हैं, ये चढ़ जाएगी। तो चलो थोड़ा सा, क्योंकि पैड पीछे से अड़ रहा है इस वजह से चैन नहीं चढ़ रही है। तो यहाँ से थोड़ा सा हाथ से कर लेते हैं। एक साइड से देखो एक चूड़ी जो है वो नहीं चढ़ रही है, तो ये हमारी चढ़ जाएगी, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं। थोड़ा सा अब इसे क्या करेंगे हम उल्टा सीधा घुमा के चढ़ा लेना, चढ़ जाएगी। चलो देखो चढ़ गई, ये देखो चढ़ गई, प्रॉपर चढ़ गई। गरारी जो हमारी क्रैंक वाली थी उसमें चैन हमारी चढ़ चुकी है। तो अब इस बोल्ट को खोल लेंगे जो मैग्नेट वाला है। ये देखो गरारी में बैठ चुकी है, ये देखो गरारी में टाइमिंग चैन बैठ चुकी है। आप सिर्फ ऊपर फंसाना है। तो चलो ऊपर इसका जो केम शाफ्ट है लेते हैं और फंसाते हैं इसमें। तो बिल्कुल आराम से इसे फंसा लेना है। आप लोगों को मैंने पहले बोला था जो इसका इस पॉकेट है, इस पॉकेट नहीं खोलना पड़ेगा। तो इस पॉकेट हम नहीं खोलेंगे, इसको टाइमिंग पे रख के बस इसमें टाइमिंग चैन को चढ़ा देंगे, ये बैठ जाएगी। तो चलो चढ़ाते हैं और बिठाते हैं। इस पॉकेट तो बैठ गई है, लेकिन इसमें एक गलती क्या हुई मैं आप लोगों को बताता हूँ। जो इसका क्रैंक वाली टाइमिंग थी मैग्नेट वाली, वो मैंने नहीं मिलाया था। तो चलो वो भी मिला लेते हैं। अभी तो इसकी टाइमिंग जो है वो आउट है। क्यों आउट है? क्योंकि हमने इसका मैग्नेट वाला जो टी था, टी नहीं मिलाया था। तो फटाफट से मैग्नेट को हम लगाते हैं और इसकी सबसे पहले तो क्रैंक वाली जो टाइमिंग है उसे मिलाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसे बाहर निकालते हैं, बैठ नहीं रहा है, तो इसे हम यहाँ से चाबी को दबा देते हैं थोड़ा सा, और अब बैठाते हैं मैग्नेट को, बैठ जाएगा। ये बैठ गया। अब हम सबसे पहले मैग्नेट वाली टाइमिंग मिलाएंगे। तो चलो मिलाते हैं मैग्नेट वाली टाइमिंग। थोड़ा सा मैग्नेट को घुमाते हैं और इसके टॉप पे लाते हैं इसके पिस्टन को। तो चलो यहाँ से थोड़ा सा ये रही टी इसकी, तो यहीं पे छोड़ देते हैं इसे। ये बस इतना छोड़ दिया। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखो ये टी है, ये टी है बिल्कुल इस चेम्बर के सामने। यहाँ पे डॉट दिख रहा है, इसके सामने रख देना। अभी देखो इसकी टाइमिंग गलत हो गई, तो इसी वजह से अब हम क्या करेंगे, इसकी इस चैन को वापस से उतारेंगे और इस पॉकेट जो है हमारी, उसे हम वापस से इसकी टाइमिंग मैच कराएंगे। हमारी इस पॉकेट जो है बैठ गई है, प्रॉपर टाइमिंग मिल चुकी है। ये देखो ये टी इस चेम्बर के सामने, और इस पॉकेट की जो लाइन है वो हेड के बिल्कुल सामने रख दी है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग इसकी टाइमिंग मिला सकते हो। जो अपाची बाइक है हमारी टाइमिंग मिल गई है, ये देखो प्रॉपर टाइमिंग मिल गई है। यहाँ पे खांचा दिख रहा है, हेड के सामने रख दिया, और यहाँ की टी इस चेम्बर के सामने रख दिया है। टाइमिंग तो हमने मिला दिया, टाइमिंग चैन भी लगा दिया। टाइमिंग वगैरह कैसे मिलाना ये तो आप लोगों को मैंने बताया, फिर भी एक बार आप लोगों को और दिखा देता हूँ। ये टी इसके सामने और ये डॉट इस पॉकेट वाला इसके सामने। अब इसमें मेन चीज़ आती है, ये जो पट्टी है, ये पट्टी कहाँ पे लगेगी। ये पट्टी निकल जाती, कभी कभी गिर जाती है। तो ये पट्टी हमको लगाना किस जगह पे है, तो चलो आप लोगों को ये चीज़ बता देते हैं कि ये पट्टी कभी भी आपकी निकल के गिर जाए तो आप लोगों को लगाना इस जगह पे है। ये दिख रहा है, ये जो हमारा एक गियर लगता है यहाँ पे सेल्फ है और मैग्नेट को घुमाता है, वो वाला गियर के पहले ये लगती पट्टी और फिर गियर लगता है। तो ये पट्टी सिंपल से हमारी यहाँ पे होती है कुछ इस तरीके से, ये इस तरीके से लगती है। ध्यान रखना पट्टी जो है कभी भी गिर जाए आप लोगों को तो वापस से इसी तरीके से लगाना जैसे मैंने लगाया है। वन वे के पीछे से और एक खांचा है ऊपर, उसमें ये बैठ जाता है चेम्बर में। तो ये पट्टी इसी तरीके से लगती है। तो चलो मैं आप लोगों को लगा के दिखा देता हूँ। ये पट्टी तो हमको इस पट्टी को यहाँ पे बिठा देना है और छोड़ देना है, कुछ इस तरीके से छोड़ देना है। अब इसका जो गियर है और जो पिन है वो लेना है। तो गियर और पिन लेते हैं। ये देखो ये इसका गियर जो हमारा सेल्फ भी इसी से चलता है और मैग्नेट भी यही घुमाता है। तो ये इसे हम पहले यहाँ पे लगा के देख लेते हैं। ये नहीं लगेगा, गियर नहीं लगेगा, ऐसे नहीं लगेगा। तो चलो इसे हम रोड को वापस से निकाल लेते हैं और पट्टी को इसी तरह फंसे रहने देना है। और अब गियर को बिठा लेते हैं, दोनों में अटैच करते हैं। और अब इसकी जो पिन थी, पिन को लगा देते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा ऊपर से लगा। चलो पट्टी देख लेते हैं अंदर वाली, और इसे वापस से बैठी हुई तो लगा देते हैं। ये हमारा बैठ गया।
गियर हमारा बैठ गया, पट्टी भी हमारी लग गई। अब इसके ऊपर एक भोगली आती है, वो इस तरीके से लगेगी यहाँ पे। तो ये काम हो गया हमारा कंप्लीट। अब जो इसका मैग्नेट का बोल्ट बचा, तो मैग्नेट का बोल्ट भी हमको लगाना है यहाँ पे। तो हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसका जो पैकिंग बिल्कुल सही है, पैकिंग नहीं चेंज होगी, पैकिंग बिल्कुल सही है। तो इसका मैग्नेट का जो बोल्ट है वो लगाते हैं, मैग्नेट को टाइट करते हैं और उसके बाद इसका जो मैग्नेट कवर है, मैग्नेट कवर कंप्लीट फिटिंग करते हैं। हमने इसका मैग्नेट कवर कंप्लीट टाइट कर दिया, सारे बोल्ट वगैरह हमने लगा दिया है। अब इसका टॉप कवर बचता है, तो टॉप कवर लगाएंगे। टॉप कवर लगाने से पहले हम इसमें 3 बॉन्ड ट्यूब जरूर यूज करेंगे। ये है इसका जो मेन टॉप कवर है, इसमें हम 3 बॉन्ड ट्यूब लगा के इसको कंप्लीट फिटिंग करेंगे। तो चलो फिटिंग करते हैं, कंप्लीट करते हैं। हमने टॉप कवर लगा दिया, फिटिंग कर दी। इसके जो 4 बोल्ट हैं वो आप लोगों को ध्यान रखना है, जिसमें आप लोगों को पीतल के वाइसर दिख रहे हैं, ये पीतल के वाइसर, ये हमारे 4 बोल्ट बिल्कुल आमने सामने लगेंगे ऊपर की तरफ। 4 बोल्ट दिख रहे, पीतल के वाइसर होंगे, उनको आप लोगों को लगाना है। एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, एक उस साइड में, ये यहाँ पे और एक इस साइड में। बाकी के बोल्ट जो हैं वो आप लोगों को पूरे में लगा देना है। बाकी 4 बोल्ट आप लोगों को ध्यान करके लगाना है। बाकी इसका जो टाइमिंग टेंशनर है वो आप लोगों को लगा के दिखाते हैं। ये देखो, ये है इसका टाइमिंग टेंशनर, पूरा खुला हुआ है। पहले ये आराम से अंदर चला जाता था पूरा, और अब देखो ये इतने पे रुक जा रहा है। ये देखो, इसका मतलब अब हमारी जो टाइमिंग चैन है प्रॉपर बिल्कुल सही है। तो पहले क्या हो रहा था, ये टेंशनर पूरा अंदर चला जाता था। टाइमिंग चैन ख़राब होती है तो ये टेंशनर अपने आप अंदर चला जाएगा, और अभी नहीं जा रहा है। तो अभी चलो टाइमिंग टेंशनर भी लगा देते हैं, इसे टाइट करते हैं, और इसे भी हम थोड़ा सा टाइट करके पीछे से लगाएंगे ताकि ये आराम से बैठ जाए, और बाद में इसे लूज कर देंगे। तभी हमने टाइट कर दिया है, और अब इसे हम लगा देते हैं यहाँ पे। इसमें ये ओरिंग पड़ी हुई है, आप लोग चाहो तो 3 बॉन्ड ट्यूब यूज कर सकते हो, बाकी मैं नहीं करूँगा, ऐसे ही लगा दूंगा। तो यहाँ पे हम इसे लगा देते हैं, और इसमें जो 10 नंबर के 2 बोल्ट है वो लगा के टाइट करते हैं। टाइमिंग टेंशनर भी हमारा टाइट होगा, तो इसे वापस से अब हम खोल देते हैं स्प्रिंग को। ये चली गई, और इसे प्रॉपर चेक कर लेना ये काम कर रहा है या नहीं। तो प्रॉपरली ये काम कर रहा है, ये देखो काम कर रहा है। तो अभी जो इसका 10 नंबर का बोल्ट है वो भी लगा देते हैं, उसे भी टाइट कर देते हैं। तो ये वाला बोल्ट होता है, इसे हम टाइट कर देंगे। इसे लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना एयर लीक होगा, ऑयल लीक होगा। तो इसे लगा देना और इसे फुल टाइट कर देना है। तो इसे हम फुल टाइट कर लेते हैं। बाकी अब जो हमारी बाइक कंप्लीट हो चुकी है, तो सारा कुछ इसमें कर देते हैं फिटिंग। पूरी जानकारी आप लोगों को मिल गई होगी। पहले वाली वीडियो नहीं देखा है तो पहले वाली वीडियो देख लो, आप लोगों को सारा कुछ समझ में आ जाएगा। तो चलो अब जो इसका टैंक वगैरह है वो सारा कुछ फिटिंग कर देते हैं, बाइक को कंप्लीट कर लेते हैं, और फिर एक बार आप लोगों को इसका जो साउंड है साउंड सुनाते हैं। पहले हम पूरा टैंक वगैरह जो है, पैनल वगैरह सारा कुछ कंप्लीट कर लेते हैं बाइक को। अभी हमारी बाइक कंप्लीट हो चुकी है, टैंक, सीट, पैनल जो भी था सारा कुछ लगा दिया है, और अब हम बाइक को करने वाले हैं स्टार्ट। तो चलो बाइक को स्टार्ट करते हैं। यहाँ का जो बोल्ट था वो भी हमने टाइट कर दिया, बाकी सारा कुछ लगा ही दिया है, कंप्लीट कर दिया है। और अब हम बाइक को स्टार्ट करते हैं, आप लोगों को इसका जो साउंड है वो सुनाते हैं। देखो 1 सेल्फ में स्टार्ट हो जानी चाहिए, स्टार्ट हो गई है बाइक। बाकी जो इसमें इंजन ऑयल था वो भी हमने नया इंजन ऑयल इसमें डाल दिया है। तो साउंड तो काफ़ी बढ़िया आ रहा है, आप लोग सुनो साउंड। एक जरा से भी इंजन में आवाज़ नहीं है। थोड़ा सा रेस देता हूँ, सुनो। एक जरा से भी साउंड जो प्रॉब्लम था साउंड की, और जो बाइक स्टार्ट वगैरह नहीं हो रही थी, वो पिछली वाली वीडियो देखोगे तो आप लोगों को ये वाली वीडियो समझ में आ जाएगी। तो पिछली वाली वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वाली वीडियो देखो और फिर इसको देखो, तो सारी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी और समझ में आ जाएगा सारा कुछ। तो ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता देना। और ये वाला जो बोल्ट था ये वाला हमने फिर से टाइट कर दिया है ताकि दोबारा खुले नहीं। तो चलो ये वीडियो करते हैं एंड मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरह की नई वीडियो मैं लाता रहूँ। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बेस्ट वीडियो में।